अब तो आप ठीक लग रहे हो। दवाइयाँ काम कर रही है। आपको कैसा फील हो रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है डॉक्टर। आपकी दवाई ये बहुत अच्छी है। अब तो भगवान का आशीर्वाद भी आ गया मुझ पे। कैसे? मैं जैसे ही बाथरूम जाता हूँ टॉयलेट करने, भगवान अपने आप लाइट ऑन कर देते हैं, और जैसे ही टॉयलेट खत्म हो जाता है भगवान वापस से लाइट ऑफ कर देते हैं। आप जाओ और अपनी वाइफ को भेजो। ठीक है। अभी जो आपके पति बोलकर गए हैं, लाइट, टॉयलेट, भगवान, क्या अभी भी ऐसा होता है क्या? क्या ये सच है? अरे नहीं नहीं डॉक्टर साहब, वो ये रोज रात को फ्रिज में टॉयलेट कर देते हैं।